आपका नाम क्या था, भूल गया। हैप्पी ना, कितना नाम हुआ? लक्की। हाँ, तो वो है सिंगल, तो हम लोग है डुओ। क्या दिया था वे, ये वे क्या उसको कैसा कट मारा है। ओहो, गिर गया रे। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, मेरा बॉय का मतलब आज सर्विसिंग का टाइम हो चुका है। मतलब इसका वजह से हम लोग जा रहे हैं अभी बेलतोला, मतलब लोखरा जा रहे हैं अभी। तो वहाँ में जो यामा शोरूम है ना, तो उसका सामने सर्विस सेंटर है, तो वहाँ में सर्विसिंग करने के लिए जा रहा है। तो मेरे साथ यहाँ में लक्की, तो हम लोग दो जन आज जाने वाला है। तो और थोड़ा गुवाहाटी वाटी घूमेगा, थोड़ा सोच रहा है एक रोज जाएगा, थोड़ा बाइक का कुछ सामान वामान देखेगा मिलेगा कि नहीं, अगर मिलेगा तो लेके आएगा। तो फिलहाल देरी ना करते हुए अभी मिलते हैं मोटो ब्लॉक में। तो चलिए फिलहाल चलते हैं। फिलहाल हम लोग अभी रेडी है जाने के लिए। तो अभी फिलहाल मैं आ गया मोटो ब्लॉक में। तो हम लोग यहाँ में है अभी 13 माइल। तो यहाँ में साइन बोर्ड में पूरा ढूल लग चुका है। तो यहाँ में लिखा हुआ है 13 माइल में पहुँच चुका है अभी हम लोग। तो लिखा नहीं हुआ है, ये साइन बोर्ड है मतलब 13 माइल का। तो हमें 13 माइल लिखा हुआ है। तो यहाँ में हम का लक्की भाई। तो गाइस, अभी 13 माइल से हम लोग निकल चुके हैं। तो अभी जा रहे हैं हम लोग गुवाहाटी। ये मेरा लाइट देख रहे हैं ना आप लोग, तो ये लाइट ब्लिंक नहीं कर रहा, मतलब बुझ जाना चाहिए रनिंग का टाइम में। तो ये भी खराब हुआ है, तो ये बनाएगा अभी जाके। तो ये फिलहाल हम लोग पहुंच चुका है जोराबाद। तो गाइस, आगे में चेक कर रहा है पुलिस लोग, तो मैं ये साइड से काट के निकल जाऊंगा अभी। तो गाइस बच गया है मैं। तो वो पेट्रोल पंप देख सकते होंगे, बहुत सारा पेट्रोल पंप है, वहाँ में तेल ढाला नहीं है। यहाँ में डालेगा तेल, क्योंकि यहाँ में क्या है पर क्यूट क्यूट सा गर्ल है, मतलब तेल डालता है। तो वही आया है, थोड़ा हम लोग भी थोड़ा देख लेंगे। ये एक देख सकते हैं है नहीं क्या ये लड़की, देखिए गाइस क्या इशारा दे रहा है पूरा। तो गाइस, वो जो लड़की है ना, जो तेल डाल रहा है अभी, तो उसका नाम पूछे बोला हम लोग लक्की भाई का बोला पसंद आ गया है। कहाँ आगे जाएगा? तो लड़की भी इशारा दे रहा, रुको बोल के। भूल गया। कितना नाम हुआ? लक्की। वाह यार, हैप्पी। लड़की क्या था, हैप्पी ना? तो वो लड़की का नाम है बोला हैप्पी बिस्कुट। तो कोई नहीं, ये लक्की का ही मतलब क्लासमेट था बोला, तो इसका वजह से नाम पूछा है। ये सब लव वव का बारे में नहीं है, तो आप लोग कुछ गलत मत सोचिए। और तो गाइस, हम लोग पहुंच गए खानापारा। तो भाई ये बाइक देखिए गाइस, एफजेड क्या लुक लग रहा है यार। वो भाई ने बोला है रेप सिटी में बनाया बोला, तो अभी जाम में फंस गया है। ओह भाई, ये ग्लैमर वाला गिर गया यार। तो जा तो लग के उठा दे। अरे भाई, ये सब तो होते रहता है गाइस, बाइक चलाएगा तो ये सब कॉमन है। तो फिर भी ये गाड़ी देखिए गाइस कहाँ पार्क कर दिया था। तो गाइस, अभी खानापारा में जाम में फंसा हो अभी। तो ग्लैमर से आया था, मतलब तो आगे में गाड़ी था बोल के, तो वो
ब्रेक मार दिया तो स्लिप खा के गिर गया मतलब। तो हम बोल ही रहा था थोड़ी देर बाद कि हमको बालू से और धूल से बहुत सख्त नफरत है। तो इसका वजह से नफरत है हमको कि थोड़ा ब्रेक मारने से आगे पीछे का टायर पर स्लिप मारना स्टार्ट हो जाता है। तो इसका वजह से तो फिलहाल खाना पड़ेगा, ये जाम कब बात टूटेगा। बस यही भाई था जो रैपिंग मारा था बाइक में। तो अभी खाना पड़ेगा, जाम थोड़ा थोड़ा तो टूट गया। अभी सिर्फ ओवर ब्रिज एक बार मिलना चाहिए, फिर हम भी पूरा फाड़ के ही जाएंगे। लेकिन ये जाम टूटने के नाम नहीं ले रहा है। तो गाइस फिलहाल जाम हम तोड़ के आ चुका है हम लोग। तो अभी खाना पड़ेगा ये ओवर ब्रिज, ये एफजेड वाला भाई हार के आने वाला है हम लोग पूरा। वो भाई भी पूरा पीछा पे पीछा कर रहे हैं हम लोग का। तो हम लोग अभी भाग के जा रहे हैं पूरा। हो तो ये पूरा रेसिंग कर रहे हैं। तो वो है सिंगल, तो हम लोग है डुओ। क्या दिया था वे अभी भी। हाँ एक चुक खत्म हो जाता था यार। देखा उसको कैसा कट मारा है। अभी मेरा पीछे मतलब लक्की है, इसका वजह से हम उतना रफ नहीं चला रहे हैं। तो हम लोग अभी बोकिस्तो पहुंच गया है। बोकिस्तो तो यहाँ में पहले में जो ही जाम होता था ना यार, ये जब ओवर ब्रिज मतलब बन रहा था, अभी बन ही रहा है, हुआ नहीं है। लेकिन अभी फिलहाल थोड़ा होने से भी ट्रैफिक कमती है यहाँ में। तो गाइस हम लोग का अभी सर्विस सेंटर हम लोग पहुँच चुका है। तो ये वाला ही है सर्विस सेंटर। तो डायरेक्ट पहुँचते ही एक MT-15 दिख चुका है हमको। अरे भाई बाइक तो स्टॉक में बहुत लगा हुआ है यार। तो गाइस यहाँ में पूरा V3 तो गाइस अभी चाबी अभी पूरा दे के आ गया है। तो 4 बजे या फिर 3 बजे मिलेगा बोला है। तो अभी थोड़ा जा रहे थे टहलने के लिए हम लोग। तो क्या करते रहेगा उधर बैठ के। तो थोड़ा आया है थोड़ा घूमने के लिए। तो गाइस पूरा गर्मी लग गया है, पूरा स्वेटर पहन गया है, पूरा डूबे और ये स्वेटर पहन के आया है। तो अभी हम लोग थोड़ा होटल में जा रहे हैं कुछ खाने के लिए। भूख लगा है, घर में सिर्फ चाय ही पी के आया था। तो इसका ऐसे अभी होटल ढूंढ रहा है यहाँ में। तो होटल तो कुछ नहीं मिल रहा है यहाँ में। तो अभी जा रहा है होटल। तो गाइस अभी है होटल में। तो यहाँ में हम पराठा, तो ये भी पराठा खाएंगे अभी हम लोग। तो ये मेरा लकी तो स्टार्ट हो गया पूरा खाने के लिए। तो इसको बहुत भूख लगा है बोला। तो ये पराठा खा के मिलते हैं आप लोगों के साथ। तो गाइस अभी पराठा खा के आ चुका है। तो पूरा पेट भर्ती हो गया पूरा। तो अभी फिलहाल ऐसे ही बैठा हुआ यहाँ में पूरा बोर लग चुका है। तो सर्विस सेंटर में जाएगा अभी देखने के लिए कि हुआ कि नहीं। तो 3 बजे या फिर 4 बजे होगा बोला है। तो इसका ऐसे थोड़ा देख के आता है अभी हुआ कि नहीं। तो गाइस फाइनली रुकते रुकते अभी जा रहा है मेरा बाइक। तो अभी टाइम हो गया है, आपको टाइम देखिएगा कितना, 3 बजने वाला है यार। 20 मिनट जैसा है और 3 बजने के लिए। तो आया था हम लोग 12 बजे, तो मिल रहा है अभी 3 बजे। तो अभी गाइस मेरा बाइक आने वाला है। तो ये मेरा बाइक जा रहा है अभी। तो अभी हम लोग भी जाएंगे अभी अंदर। तो फिलहाल मेरा बाइक सकते होंगे और ये स्कूटी बना रहा है, यह V3। तो ये मोबिल देख सकते होंगे आप लोग। तो ये मोबिल तो ठीक ही है, उतना प्रॉब्लम नहीं है। मोबिल काला ज़्यादा नहीं हुआ है। तो गाइस ये मेरा बॉय का पूरा कवर खोल दिया है। तो गाइस रुकते रुकते अभी पी रहे चाय। तो ये हम लोग का लकी चाय पी रहा है। तो ये मेरा चाय। तो ये हम लोग का गहरा चाय नहीं पिएगा बोला। तो आप लोग
जो भी सर्विस सेंटर में आता है तो पहले फर्स्ट ही इसको देखते ही होगा जो ये हमें नोट करता है ये सब। तो मेरा जो हीट मीटर का लाइट ख़राब हो गया था तो वो अभी बना रहा है कंप्यूटर में। तो ये आप लोग देख सकते होंगे, कैन लुक कर रहा है मेरा, तो यार देख सकते होंगे। गाइस अभी फाइनली हो गया है बाइक वाइक धुलाई। तो अभी आप लोग देख सकते होंगे यहाँ में पूरा। तो अभी हम लोग अभी निकलने वाला है अभी घर के लिए। तो आया था हम लोग 11:30 बजे से, तो हम लोग अभी जाने वाला है हम लोग 4 बजे। तो सोचा था और कहीं कहीं जाएगा लेकिन टाइम तो नहीं होगा अभी मैनेज। वे देखते हैं अभी कहाँ तक पहुँचते हैं। तो गाइस अभी फ़िलहाल हम लोग निकल चुके हैं। तो मेरा बॉय अभी पूरा क्या ही फ्री हो गया है ना गाइस, चला के क्या मज़ा आ रहा है यार। तो गाइस ये क्लास मतलब थोड़ा एडजस्ट नहीं हो रहा है, घर जाके वो करना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा छोड़ना पड़ता है मतलब इसका ऐसे। क्या ही ट्रैफिक है यार। गाइस सर्विस सेंटर से आ चुका हूँ, अभी हम लोग है जोराबाद में। तो अभी खाएंगे हम लोग मोमो, तो मैं लक्की और हम। तो अभी मोमो खा के चलता है घर। तो तब तक के लिए आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम लोग चलते हैं मोमो खाने, तो आप लोग भी चाहिए। बाय बाय।